हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हो आप सब लोग। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं तुलसी के बारे में बताऊंगी, जो हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम हमेशा चाय वगैरह में भी डाल के पीते हैं, कुछ लोग इसका काढ़ा वगैरह बना के भी पीते हैं। लेकिन मैं बताऊंगी, कभी कभी हमें सूखी खांसी हो जाती है और दवाइयों से भी आराम नहीं लगता। अगर आप तुलसी के ये पत्तों का उपयोग करोगे, बहुत ही आराम मिलेगा। वैसे अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों, ये हैं तुलसी के पत्ते, बिल्कुल फ्रेश होने चाहिए। कभी कभी बरसात में इनमें कीड़ा आ जाता है, तो वो पत्ता नहीं होना चाहिए, फ्रेश पत्ता होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से। हमें कम से कम इतने पत्ते लेने हैं। ये देखिए, इतने पत्ते लेकर इन्हें धो लो, साफ पानी में धो लो और फिर ऐसे करके अपनी जाड़ के नीचे रख लो। जाड़ के नीचे रखने के बाद हम इसको बहुत धीरे धीरे से इसका रस अंदर लेते रहेंगे। जैसे जैसे हम इसका रस लेंगे, हमें अपनी खांसी में बहुत आराम लगेगा। वैसे हम इसका काढ़ा भी बना सकते हैं। तुलसी, एक लौंग, एक गिलोय छोटी सी, 2-2.5 इंच के करीब गिलोय, हल्का सा गुड़। गुड़ आप सब लोग जानते ही होंगे, तो गुड़, चीनी नहीं लेनी, गुड़ लेना है। इनको उबालकर 1 गिलास पानी चढ़ाना है और इनको आधा कप कर लेना है। उबालते उबालते जब हमारा पानी 1 कप या आधा कप हो जाए, उसे छान कर पी लो। उसमें भी काफ़ी आराम लगेगा। लेकिन अगर हम काढ़ा नहीं बना पा रहे, तो तुलसी के पत्तों को ऐसे ही, जैसे मैंने अभी बताया, बिल्कुल इस तरह गोला बना के जाड़ के नीचे रखो और बहुत धीरे धीरे चबाना है। जल्दी जल्दी नहीं, बहुत हल्के हल्के से हमें दबाना है और धीरे धीरे इन्हें अंदर ले जाना है, रस को। धीरे धीरे पत्तों को भी आखिर में चबा जाओ, तो आपको सूखी खांसी में बहुत ही फायदेमंद लगेगा और बहुत ही लाभकारी भी रहेगा। बुखार वगैरह में बहुत लाभदायक होता है तुलसी। तो आज के लिए मैंने तुलसी का प्रयोग बताया, खांसी में बहुत ही लाभदायक है। अगली वीडियो में कुछ नया लेकर आऊँगी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्ते।